लेमन जैन। आज मैं आपको रेन इंडस्ट्रीज़ के बारे में बताने वाला हूँ कि ये स्टॉक अभी कल ही थोड़ा गिरा था और आगे इसका फीचर क्या है और किस रेट पे आप ले सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दीजिए। ये रेन इंडस्ट्रीज़ एक ऑयल कंपनी है जो क्रूड ऑयल में डील करती है और ये कंपनी के स्टॉक काफ़ी बढ़ गए थे एक साल के अंदर। और जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं जैसे डॉली खन्ना हो गए, म्यूचुअल फंड कंपनीज हो गई, ये इस स्टॉक में काफ़ी इन्वेस्ट करके रखे हैं पैसे और इसने एक साल में काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। और कल मार्केट क्रैश हुआ तो 8 to 9% थोड़ा गिरा है, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है। ये करेक्ट होता है तो जिसे लेना था और जो चूक गए थे वो फिर से ले सकते हैं। समझ लीजिए एक दो मार्केट में और एक दो दिन और करेक्शन अगर आता है और नीचे आता है 300 के नीचे या 250 के करीब, तो उस टाइम और ले सकते हैं, क्योंकि ये कंपनी काफ़ी अच्छी है और आगे जाके आपको रिजल्ट्स अच्छे ही देने वाली हैं, प्रॉफिट देने ही वाला है। लेकिन लो रेट पे अगर आपको मिलता है तो आप ले लीजिए, लेकिन हाई रेट पे आप फ़िलहाल अवॉइड करिए। आप खाली मार्केट करेक्शन होने दीजिए। 20 to 30% अगर ये टोटली गिरता है, आज 8 to 8.5% गिर गया है, तो 25-30% अगर आप गिरता है तो आप उस टाइम एंट्री कर लीजिए, ताकि आपको 10% तो इजीली गेन मिलेगा ही मिलेगा। क्योंकि मार्केट 3-4 दिन करेक्ट होगा तो 1-2 दिन फिर से अपवर्ड मूवमेंट होगा और उसी में आपको फ़ायदा होने वाला है और शॉर्ट टर्म में ही आपको अच्छा पैसा मिल सकता है। इसका देखिए 52 वीक लो 54 है और हाई 475 का हाल ही में मारा था और अभी मार्केट थोड़ा करेक्ट होने के ऊपर सेलिंग प्रेशर ज़्यादा आया है, उस हिसाब से ये थोड़ा करेक्ट हुआ है। ये देखिए इसका 1 ईयर का भी मैं आपको चार्ट दिखा देता हूँ। काफ़ी ज़ोरदार चला है एक साल के अंदर और थोड़ा करेक्ट होने पर आप इसे ले लीजिए। मेरे हिसाब से तो काफ़ी बेहतर कंपनी है। 250-260 के करीब अगर आता है तो बहुत अच्छा मौका है लेने के लिए, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए लीजिएगा। अगर शॉर्ट टर्म में भी अगर प्रॉफिट मिलता है, अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर है तो इसमें 10% 15% का प्रॉफिट मिलता है तो आप गेन कर सकते हो। इसका मार्केट कैप देख लीजिए 11,180 करोड़ का है, बुक वैल्यू 27 का है, EPS 0.90 का है, प्राइस टू बुक 12 का है और डिविडेंड भी ये देती है 50% का इसने डिविडेंड दिया था और फेस वैल्यू 2 रुपये का है। और बड़े बड़े एक्सपर्ट्स ने भी इसे बाई की रेटिंग दे रखी है और इसका खाली इंडिया में ही नहीं, आउट ऑफ कंट्री भी इसका कारोबार है। 5-6 देशों में इनका कारोबार है और प्रॉफिट तो बढ़ ही रहा है और 90% लोगों ने बाई की रेटिंग इसे दी है। तो मुझे लगता है अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हो तो कम रेट पे अगर अभी आपको मिलता है तो ये कंपनी को आप लेके रख सकते हो, होल्ड कर सकते हो। और समझ लीजिए नीचे आता है और आपने लिया तो एक साल में कम से कम 20-30% तो आपको रिटर्न ये स्टॉक देगा ही देगा। चलिए आज मुझे इसी स्टॉक के बारे में बताना था, जो कि काफ़ी बड़े बड़े इन्वेस्टर्स में इसमें इन्वेस्ट कर रखा है, तो आप भी क्यों चूके। लो रेट पे अगर मिलता है तो इन्वेस्ट कर लीजिए और काफ़ी अच्छी कंपनी है, नुकसान वाली कंपनी नहीं है। ये इतना बड़ा है तो थोड़ा करेक्ट होना ही था। चलिए अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। चलिए थैंक यू।